तो ये व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू रिफॉर्म रॉकस्टार चैनल। तो गाइस फाइनली लेकर आ चुका हूं एक और न्यू वीडियो। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हंग्री बर्ड्स के उमेश एंड अक्षता के मैच के फोटोज़ के बारे में। जी हाँ गाइस, बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे मुझसे यहाँ पे हंग्री बर्ड्स के उमेश एंड अक्षता के मैच के डिफरेंट फोटोज़ के बारे में। तो गाइस जैसे कि आपको अगर आपने मैच की व्लॉग देखा होगा तो गाइस उसमें जो फोटोज़ थे वो गाइस काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से निकल जा रहे थे, जिसकी वजह से गाइस आप बहुत सारे फोटोज़ मिस कर दिए होंगे। तो गाइस चलिए आपको वो फोटोज़ फिर से दिखा देता हूँ यहाँ पे विथ स्लो पेस या फिर स्लो स्पीड के साथ। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे उमेश दिखाई दे रहे हैं घोड़ी पे बैठे हुए और गाइस सहरे के साथ। तो गाइस ये आपको उमेश की ये फोटो कैसे लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। गाइस अब देख सकते हो ये नेक्स्ट फोटो जिसमें यहाँ पे उमेश एंड अक्षदा एक दूसरे के साथ दिखाई दे रहे हैं, वो भी वरमाला डालते हुए। जी हाँ गाइस, ये वरमाला डालते हुए वक्त की फ़ोटो है। गाइस अब नेक्स्ट फोटो देख सकते हो यहाँ पे गाइस ये फोटो में भी उनके साथ फेरे की हो सकती है, क्योंकि जैसे देख सकते हो उन्होंने उनको मंगलसूत्र पहनाया है जो कि शादी के वक्त या फिर साथ फेरे के वक्त होता है। नेक्स्ट फोटो यहाँ पे देख सकते हो दोनों ही यहाँ पर स्टेज पे बैठे हुए हैं और गाइस ये वरमाला की फ़ोटो है। गाइस नेक्स्ट आप फोटो देख सकते हो ये भी यहाँ पे शादी की, यहाँ पे गाइस कह सकते हो जहाँ पे सात फेरे होते हैं वहाँ की फ़ोटो की। गाइस देख सकते हो वो उनकी यहाँ पे सिंदूर लगा रहे हैं। गाइस नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो ये फ़ोटो उनके वरमाला की फ़ोटो है। तो गाइस यहाँ पे आपको हंग्री बर्ड्स के उमेश एंड अक्षता के मैरिज की कौन सी फ़ोटो बेस्ट लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। और गाइस जल्दी और भी अगर मुझे फ़ोटोज़ मिलते हैं कि मैरिज के रिलेटेड तो गाइस वो वीडियो भी आपको इसी चैनल पे देखने के लिए मिलने वाली है। तो गाइस उसके लिए गाइस जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करिए अपना फेवरेट पार्ट शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। बाय, थैंक यू।